तो यार चलो आज करते हैं ईटिंग ओनली फर्स्ट थिंग ऑन द मेन्यू चैलेंज, जिसकी शुरुआत की मैंने पिज़्ज़ा से। यार इनका सबसे फर्स्ट आइटम था कार्डिनल सुप्रीम नाम का फ्लेवर। यार कितना अजीब नाम है ना। वैसे पिज़्ज़ा का नाम जितना अजीब है ना, पिज़्ज़ा का टेस्ट बिल्कुल ऐसा नहीं था। पिज़्ज़ा का टेस्ट बहुत अच्छा था, मतलब चिकन और चीज़ का ना बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा था। इसके बाद भाई मैं चला गया एक और बड़े से रेस्टोरेंट में, जहाँ इनका फर्स्ट आइटम था ट्रेडिशनल कोन। वैसे दिल तो मेरा डबल ओरियो आइसक्रीम खाने का था, बट चलो जो ये आ गई ये भी ठीक ही थी। और यार इतनी बड़ी आइसक्रीम थी, मतलब समझ नहीं आया था कि इसे खाऊं कहाँ से, लेकिन नो डाउट इसका भी टेस्ट अच्छा था यार। और भाई लास्ट में गया मैं एक चाइनीज़ रेस्टोरेंट में, जहाँ मैं दिल था कि मस्त आराम से चाइनीज़ नूडल्स खाऊंगा। लेकिन यार इनका सबसे फर्स्ट आइटम था हॉट एंड सॉर सूप, मतलब सूप पीना पड़ेगा। लेकिन यार जब सूप मेरे सामने आया तो सूप क्या लग रहा था भाई, मतलब देख के ज़्यादा लगा सकते हैं कितना टेस्टी होगा यार। इसका टेस्ट लिटरली बहुत अच्छा था, मतलब ये खट्टा भी था मीठा भी था, मतलब सारे फ्लेवर आ रहे थे भाई। मुझे तो ना इस सूप से प्यार हो गया। और आप लोग ना चैनल को सब्सक्राइब करें।